वेलकम फ्रेंड्स टू माय चैनल। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हमारा एनटीपीसी का जो टाइपिंग एग्ज़ाम था वो 12 अगस्त को शेड्यूल था। तो जो उसका सिटी इंटीमेशन है वो रिलीज़ हो चुका है। आप में से कई कैंडिडेट्स ने चेक कर लिया होगा और जिन्होंने नहीं चेक किया है वो लोग आरआरबी कोलकाता के साइट पे जाके अपना चेक कर सकते हैं कि उनका सिटी कौन सी सिटी में एग्ज़ाम पड़ा है एंड शिफ्ट कौन सा है एंड जो मीडियम है टाइपिंग मीडियम वो उनका जो उन्होंने अप्लाई किया है वही है या फिर अलग चेंज हो गया है। क्योंकि 2-3 कैंडिडेट्स ने मेरे से बात की तो उन्होंने ये भी बताया कि जो उन्होंने अप्लाई किया था इंग्लिश, वो इंग्लिश ना होकर हिंदी उनका शो हो रहा है। तो अगर ऐसा आप लोग का दिक्कत आ रहा है तो आप लोग उसमें जाके लॉगिन करके ग्रेवियंस में अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोग का 1 से 2 दिन के भीतर चेंज कर दिया जाएगा। क्योंकि जो भी आपका एडमिट कार्ड अभी आता है तो वो 4 दिन पहले ही आएगा आपका। तो 8 तारीख तक आ जाना चाहिए आपका एडमिट कार्ड। तो उससे पहले अगर आप लोग अप्लाई कर देते हैं तो जो भी चेंजेस है वो चेंजेस करके आप लोग का एडमिट कार्ड में शो होगा, वरना जो है वही आएगा, जो गलत है वही उसमें शो होगा। और टोटल आपका जो एग्जाम है वो 4 शिफ्ट में पेपर हो रहा है इस बार। एंड आप लोग को ये पता ही होगा कि आप लोग को ये पास करना जरूरी है। तो आप लोग अपनी टाइपिंग की तैयारी अभी जारी रखें जिससे कि आप लोग को दिक्कत ना हो फाइनल एग्जाम में और आप लोग आसानी से इसको पास कर सकें कि फाइनल सिलेक्शन जो मेरिट लिस्ट की सिलेक्शन बने उसमें आप लोग का नाम आए। तो यही एक इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोग के साथ मेरे को शेयर करनी थी। और जो मेरा जो सिटी है वो इलाहाबाद मेरा पड़ा है। तो यही 1-2 इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोग के साथ मेरे को शेयर करनी थी दोस्तों। थैंक यू फ्रेंड्स।